अरे बेटा, तो यहाँ बैठ के क्या हंस रही हो? जाओ और घर में कट ब्लाउज सिलवाओ। 2 दिन में तुझे लड़के वाले देखने आने वाले हैं। मैंने रिश्ता कराया है। क्या? इसका लड़का मैं हूँ, ये मेरा खून पीती है। इसका ठेका किसने दे दिया आपको? इसके बाप ने दिया है? रिटायरमेंट से पहले शादी कराना चाहता है। पूरे पैसे दिए उसने। बेवफा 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 निकली है तूने, झूठा प्यार जीता है। चुप